अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 2025 के शुरू में ही जो है अच्छी खबर आना शुरू हो गई है कि एक परिंदा जो है वो मार्केट से शॉर्ट होना शुरू हो गया है। उसकी धड़ाधड़ ख़रीदारी कर रहे हैं ओपन मार्केट वाले भी और जाल वाले भी। उस परिंदे की डिमांड जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो बढ़ना शुरू हो गई है और जिन लोगों ने वो लगाए हुए थे अब जो है उनको जो है वो काफ़ी अच्छे रेट मिल रहे हैं उनके। दोस्तों मैंने भी एक वीडियो बना के, बल्कि एक क्या इससे ज़्यादा वीडियो मैंने उस परिंदे पर बनाई थी कि अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आता कि आप 2025 में कौन सा परिंदा लगाएं तो आप जो है इस परिंदे को लगा लें, इंशाल्लाह ताला आपको फ़ायदा होगा। देखें दोस्तों, हम आपको जो है वो वक्तन फ़वक्तन मार्केट की सिचुएशन को देख के टिप्स देते रहते हैं परिंदों के हवाले से, ताकि आप लोगों का फ़ायदा हो सके। अब आप उन टिप्स पर अमल करें या ना करें वो आप पे डिपेंड करता है। और मज़े की बात यह है कि वो परिंदा कोई महंगा परिंदा भी नहीं है कि बहुत महंगी म्यूटेशन आपको बताऊंगा, आपके हज़ारों लाखों लग जाएंगे। इंतहाई सस्ता परिंदा है, कमर्शियल बर्ड है। अगर आप लगा लेते हैं तो इजीली आपको आपकी इलाके के मार्केट से, परिंदों की शॉप से वो मिल भी जाएगा और जब आप सेल करने जाएंगे वो इजीली सेल भी हो जाएगा। अगर आप अपना कोई ब्रीडर भी सेल करना चाहते हैं तो दुकानदार फ़ौरन से ले लेगा और जाल वाले भी ले लेंगे। और अगर आप पट्ठे सेल करना चाहते हैं उनकी आगे, यानी कि ब्रीडर से ब्रीड लेकर पट्ठे निकाल कर जो है आप सेल करना चाहते हैं तो वो पट्ठे ओपन मार्केट में भी इजीली सेल हो जाएंगे और जाल वाले भी उनको ख़रीद लेंगे। बल्कि जाल वाले जो है सारा साल जो है उस परिंदे को ख़रीदते हैं। ब्रीडर पेयर भी जाल वाले ख़रीदते हैं सारा साल, और जो है दुकानदार जो ओपन मार्केट वाले होते हैं छोटे शहरों वाले, वो भी सारा साल जो है उस परिंदे को ख़रीदते हैं। और दोस्तों सबसे मज़े की बात ये है कि वो परिंदा जो है सारा साल ब्रीड करता है। जिस तरह ज़ेब्रा फिंच जो है सारा साल ब्रीड करती है, ऑस्ट्रेलियन पैरेट जो है सारा साल ब्रीड करते हैं, तो वो परिंदा भी जो है वो सारा साल ब्रीड करता है। तो अगर आज से ही आप जो है उसके ब्रीडर पेयर आपको कहीं से अच्छे मिल जाते हैं, आप आकर जो है इसको लगा देते हैं ब्रीड पर, वो ब्रीड करता है। तो चाहे उसकी ब्रीड गर्मियों में भी आती है, जून जुलाई में भी, तो जून जुलाई में भी जो है वो आपका परिंदा जो है वो ईजिली किसी भी दुकान पर सेल हो जाएगा। तो दोस्तों वो परिंदा है कॉकटेल। कॉकटेल एक ऐसा परिंदा है कि जिसके सेटअप पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा कम हैं, बहुत ज़्यादा कम लोगों ने लगाए हुए हैं। आपने नहीं देखा होगा कि आपने कोई बहुत बड़ा सेटअप देखा हो कॉकटेल का किसी यूट्यूब वीडियो पर या कहीं पर भी। आप लवबर्ड के सेटअप देखते हैं, आप जावा स्पैरो को देखते हैं, ज़ेब्रा फिंच के देखते हैं, इस तरह के बाकी तमाम जो है वो परिंदे उनके सेटअप आप देखते हैं। लेकिन आपने कॉकटेल के जो है वो इतने बड़े सेटअप नहीं देखे होंगे। ये बहुत कम लोगों ने लगाया हुआ है और थोड़े थोड़े पेड़ लगाए हुए हैं। इसीलिए जो है इनकी डिमांड जो है हमेशा जो है वो ओपन मार्केट में भी रहती है और जो है वो जाल रेट पर भी इनकी हमेशा डिमांड रहती है। तो दोस्तों अगर आप लगाना चाहते हैं तो आप जो है आज ही जो है वो ब्रीडर पेयर आप लें, उनको लगाएं, इंशाल्लाह ताला आपको फ़ायदा होगा। बाकी परिंदों के हालात जो है वो अप डाउन होते रहते हैं, लेकिन ये परिंदा कॉकटेल जो है ये सारा साल जो है ये मार्केट में सेल परचेज़ होता रहता है। तो आप जो है ये परिंदा लगा लें। अब आपने लगाना कौन सा है वो भी सुन लें। आप क्रीम कॉकटेल लगा लें या आप इनो कॉकटेल लगा लें। कोशिश करें आप क्रीम कॉकटेल लगाएं, उसकी सेल परचेज जो है वो आसान होती है। इनो कॉकटेल भी सेल हो जाता है, लेकिन जो है क्रीम कॉकटेल जो है वो आसानी से सेल परचेज हो जाता है। तो आप ऐसा कर सकते हैं कि इन दोनों को जो है ना वो मोटेशन को मिक्स करके भी लगा सकते हैं। यानी कि आप जो है 5 पेयर क्रीम कॉकटेल के लगा लें और आप 2-3 पेयर जो है वो इनो कॉकटेल यानी कि जो वाइट कलर का कॉकटेल होता है और उसकी आंखें जो है वो रेड कलर की होती हैं, वो होता है इनो कॉकटेल। तो आप जो है इनको लगा लें। पट्ठे मिलते हैं, पट्ठे लेकर आएँ, उनको तैयार करें। जब भी वो बड़े हो जाएं, 9-10 महीने के हो जाएं, आप उनको ब्रीड पर लगाएं, वो ब्रीड करना शुरू कर देंगे। पट्ठे आपको जो है वो थोड़े से सस्ते मिल जाएंगे, कम पैसों में ज़्यादा आपके पास बर्ड्स आ जाएंगे। और अगर आप ब्रीडर लेना चाहते हैं तो ब्रीडर जो है वो थोड़े से महंगे मिलेंगे, लेकिन ब्रीडर का फ़ायदा ये होगा कि आप फ़ौरन से आकर लगाएंगे और वो ब्रीड करना शुरू कर देंगे। और आपके 2-3 महीने के बाद जो है जब चेक्स आएंगे, सेल करेंगे, तो आपकी इनकम जो है वो जनरेट होना शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों ये कॉकटेल जो है इस टाइम शार्ट है, मार्केट में भी शार्ट है, जाल पर भी शार्ट है। जाल पर भी जो है जाल वालों को कॉकटेल जो है वो नहीं मिल रहा। तो आप कॉकटेल को बिस्मिल्लाह पढ़कर लगाएं, इंशाल्लाह ताला आने वाले 2025, 26, 27 में जो है आपको ज़रूर इनसे फ़ायदा होगा। दोस्तों वीडियो कैसी लगी आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। मिलते हैं आपका ज़रूरी से मालूमाती वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।